Hello students, a very good afternoon everyone. Today we are going to see the next part of heat. In the last session already we started our new chapter. The name of the chapter is heat. In the last session already we discussed what is meant by latent heat and the specific latent heat. So now in this session we'll discuss about the specific latent heat of fusion, latent heat of vaporization, specific latent heat of vaporization and temperature versus time graph. So with the help of a graph we explain when the substance change their state, whether the temperature is changed or not. The substance अपनी स्टेट को चेंज करता है, चेंज करते समय उसमें टेम्परेचर चेंज होता या नहीं होता है, वी कैन एक्सप्लेन विद द हेल्प ऑफ अ ग्राफ. तो ग्राफ के माध्यम से हमें उसको क्या करना है, एक्सप्लेन कर लेना है. सो लेट्स स्टार्ट द सेशन. स्पेसिफिक लैटेंट हीट ऑफ फ्यूजन. सो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ अ स्पेसिफिक लैटेंट हीट ऑफ फ्यूजन? द अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी observed at a constant temperature by unit mass of a solid to convert into liquid phase is called as the specific latent heat of fusion. Now see, the amount of heat energy observed at a constant temperature by unit mass of a substance from convert to solid to liquid phase, it is called as the specific latent heat of the fusion. जब कोई सब्सटेंस सॉलिड से लिक्विड फेज में चला जाता है, जाते समय वो हीट एनर्जी को कितना ऑब्जर्व कर लेता है एट कॉन्स्टेंट टेम्परेचर के ऊपर, उस हीट एनर्जी को हमें क्या कहना है, तो स्पेसिफिक लैटेंट हीट ऑफ फ्यूजन. द अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी ऑब्जर्व बाय अ सब्सटेंस एट ए कॉन्स्टेंट टेम्परेचर व्हेन सब्सटेंस चेंज द स्टेट फ्रॉम अ सॉलिड टू लिक्विड. ध्यान में रखिए, जब कोई सब्सटेंस सॉलिड टू लिक्विड फेज में क्या बोलते हो, कन्वर्ट हो रहा है या ट्रांसफर हो रहा है, चेंज हो रहा है एट अ कॉन्स्टेंट टेम्परेचर. ध्यान में रखिए, एट अ कॉन्स्टेंट टेम्परेचर. द अमाउंट ऑफ हीट ऑब्जर्व, वो कितनी हीट को ऑब्जर्व कर लेता है एट कॉन्स्टेंट टेम्परेचर, दिस हीट एनर्जी इज कॉल्ड द स्पेसिफिक लैटेंट हीट ऑफ fusion. Understand? The amount of heat energy observed by a substance at a constant temperature when substance change their phase from a solid to liquid. So this heat energy is called as the specific latent heat of a fusion. Understand? Manu Masa Viko? This is the definition of a specific latent heat of a fusion. जब कोई substance सॉलिड से लिक्विड में ट्रांसफर होता है एट अ कॉन्स्टेंट टेम्परेचर, होते समय वो कितनी हीट एनर्जी को ऑब्जर्व कर लेता है, खींच लेता है, रिसीव कर लेता है, उसको हमें कहना है स्पेसिफिक लैटेंट हीट ऑफ फ्यूजन. अंडरस्टैंड? राइट डाउन स्पेसिफिक लैटेंट हीट ऑफ फ्यूजन. स्पेसिफिक लैटेंट हीट ऑफ फ्यूजन. The amount of heat energy heat energy observed at a constant temperature at a constant temperature by unit mass of a solid to convert into liquid phase
into liquid phase is called specific latent heat of fusion. Specific latent heat of a fusion. The amount of heat energy absorbed at a constant temperature by unit mass of a solid to convert into liquid phase is called as a specific latent heat of a fusion. जब कोई सब्सटेंस का जो यूनिट मास है जब वो सॉलिड में से लिक्विड में कन्वर्ट होता है तो कितने हीट एनर्जी को वो अब्सॉर्ब कर लेता है. हाउ मच हीट एनर्जी इज अब्सॉर्ब बाय यूनिट मास ऑफ अ सॉलिड टू कन्वर्ट इनटू लिक्विड फेज इज कॉल्ड एज अ स्पेसिफिक लैटेंट हीट ऑफ अ फ्यूजन. अंडरस्टैंड? नाउ सी द नेक्स्ट वन. लैटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन. Understand what is the meaning of a specific latent heat? The next one, latent heat of vaporization. Latent heat of vaporization. Latent heat of vaporization. Latent heat of vaporization. Now see, what is the meaning of a latent heat of vaporization and define the latent heat of a vaporization. The amount of heat energy absorbed at a constant temperature during transformation of a liquid to gas phase is called as the specific is called as the latent heat of a vaporization. Now see, when the substance transformation into liquid to gas phase, at that time how much heat energy absorbed at a constant temperature. Jab ek substance dhyan mein rakhiye liquid se gas mein convert hota hai, convert hote samay वो कितनी हीट एनर्जी को ऑब्जर्व कर लेता है उसको हमें कहना है लैटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन. द अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी एट अ कॉन्स्टेंट टेम्परेचर ऑब्जर्व बाय अ सब्सटेंस व्हेन सब्सटेंस चेंज देयर स्टेट फ्रॉम अ लिक्विड टू गैस दिस इज कॉल्ड एज द लैटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन. अंडरस्टैंड व्हाट इज द मीनिंग ऑफ लैटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन. The amount of heat energy absorbed at a constant temperature by unit mass of a liquid to convert into gaseous phase is called as the specific latent heat of vaporization. Write down now. The amount of heat energy amount of heat energy absorbed the amount of heat energy absorbed at a constant temperature during transformation of liquid into gas is called latent heat of vaporization. Latent heat of vaporization. Now see, the amount of heat energy absorbed at a constant temperature during the transformation of a liquid into gas is called as the
lacking the proper vaporization. Now take example, this one is a liquid water. Now see, liquid hai. Now see, at 100 degrees Celsius, water is converted into the gas. So at that time, how much heat energy absorbed by a liquid? जब इलेक्ट्रिक गैस में कन्वर्ट होता है एट कॉन्स्टेंट टेम्परेचर, वो कितनी हीट एनर्जी को अब्सॉर्ब कर लेता है उसको हमें क्या कहना हो तो लैटिन की तौर पर वेपराइजेशन। द अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी अब्सॉर्ब एट अ कॉन्स्टेंट टेम्परेचर ड्यूरिंग द ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ लिक्विड इनटू गैस इज कॉल्ड द लैटिन की तौर पर वेपराइजेशन। लिसन नाउ, सो द नेक्स्ट वन इज specific latent heat of vaporization. Specific latent heat of vaporization. Now, so the next one is a specific latent heat of vaporization. Specific latent heat of vaporization. The amount of heat energy absorbed at a constant temperature by unit mass of a liquid and liquid. Unit mass of a liquid to convert into gaseous phase is called as the specific latent heat of vaporization. जब लिक्विड गैस में कन्वर्ट होता है, कन्वर्ट होते समय जो उसका यूनिट मास रहता है वो कितनी हीट एनर्जी को ऑब्जर्व कर लेता है उसको हमें कहना है स्पेसिफिक लैटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन। द अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी ऑब्जर्व एट अ कॉन्स्टेंट टेम्परेचर बाय यूनिट मास ऑफ लिक्विड कन्वर्ट इनटू गैसेस फेज दिस इज कॉल्ड एज द स्पेसिफिक लैटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन। उसको हमें क्या करना है स्पेसिफिक लैटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन। नाउ सी अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी द अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी अब्सॉर्ब्ड द अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी अब्सॉर्ब्ड एट कॉन्स्टेंट टेम्परेचर at the constant temperature by unit mass of a liquid unit mass of a liquid to convert into gaseous phase is called specific latent heat of vaporization. The amount of heat energy absorbed at a constant temperature by unit mass of a liquid to convert into gaseous phase is called as the latent heat of vaporization. So the amount of heat energy absorbed at a constant temperature by unit mass of a liquid, जो हमारे लिक्विड का जो यूनिट मास रहता है वो कितनी हीट एनर्जी को क्या है ऑब्जर्व कर लेता है व्हेन लिक्विड इज कन्वर्टेड इनटू द गैस एट अ कॉन्स्टेंट टेम्परेचर इज कॉल्ड द स्पेसिफिक लैटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन। अंडरस्टैंड? नाउ सी द नेक्स्ट वन कॉन्सेप्ट, एक्सप्लेन टेम्परेचर वर्सेस टाइम ग्राफ। व्हेन द सब्सटेंस चेंज देयर स्टेट एट अ कॉन्स्टेंट टेम्परेचर, जब कोई सब्सटेंस स्टेट को चेंज करता है एट अ constant temperature, we explain with the help of a graph, temperature versus a time graph. तो temperature time graph को हमें क्या करना है, explain कर लेना है with the help of a graph.
टेम्परेचर वर्सेस टाइम ग्राफ। क्वेश्चन है ना, एक्सप्लेन द फॉलोइंग ग्राफ। फोर्थ वन क्वेश्चन, एक्सप्लेन द फॉलोइंग ग्राफ, एक्सप्लेन द फॉलोइंग ग्राफ। नाउ फर्स्ट ड्रॉ द ग्राफ, मैं ग्राफ ग्राफ को ड्रॉ करना है। Boiling water plus vapor. Water plus vapor. So time in minutes. Here I got time in minutes. टेम्परेचर अपना रहेगा, टेम्परेचर इन डिग्री सेल्सियस। सो दिस इज द ग्राफ, टेम्परेचर वर्सेस टाइम ग्राफ। नाउ सी, दिस इज द टेम्परेचर वर्सेस टाइम ग्राफ, टेम्परेचर वर्सेस टाइम ग्राफ। अंडरस्टैंड? नाउ सी, एक्सप्लेन टेम्परेचर वर्सेस टाइम ग्राफ। वेट वन मिनट। Now see, explain the following temperature versus time graph. Now see, देखिए ये ग्राफ हमें क्या दिखा था, when substance change their state, जब substance state को change करता है temperature change होता है ये नहीं होता है, हम इस ग्राफ के माध्यम से हमें क्या करना है समझ लेना है। Now first point see, the graph shown is a temperature
टाइम ग्राफ, जो हमें ग्राफ दिख रहा है वो कौन सा ग्राफ है बोले तो इट इज अ टेम्परेचर वर्सेस टाइम ग्राफ। नाउ सी पॉइंट ए बी शो दैट एट अ कॉन्स्टेंट टेम्परेचर ऑफ टेम्परेचर ऑफ 0 डिग्री सेल्सियस आइस चेंजेस टू वाटर। नाउ सी पॉइंट ए बी, नाउ सी पॉइंट ए बी शोज दैट एट अ कॉन्स्टेंट टेम्परेचर ऑफ 0 डिग्री सेल्सियस, एट अ कॉन्स्टेंट टेम्परेचर ऑफ 0 डिग्री सेल्सियस आइस चेंजेस इनटू वाटर। सो पॉइंट ए बी शोज दैट एट 0 डिग्री सेल्सियस आइस चेंजेस इनटू वाटर। अंडरस्टैंड पॉइंट ए एंड बी शोज दैट एट अ कॉन्स्टेंट टेम्परेचर 0 डिग्री सेल्सियस आइस इज कन्वर्टेड इनटू वाटर। ये जो पॉइंट ए और बी है ये हमें क्या बताते हैं तो एक कॉन्स्टेंट टेम्परेचर के ऊपर हमारा आइस क्या है बोलो तो किसमें कन्वर्ट हो चुका है, वाटर में क्या है कन्वर्ट हो चुका है। नो वाटर एट 0 डिग्री सेल्सियस स्टार्ट हीटिंग। नाउ सी नेक्स्ट वन, द टेम्परेचर एट विच आइस चेंजेस टू वाटर इज कॉल्ड द मेल्टिंग पॉइंट ऑफ आइस दैट इज 0 डिग्री सेल्सियस। नाउ सी द टेम्परेचर एट विच आइस इज कन्वर्टेड इन टू द लिक्विड या चेंजेस इन टू द वाटर इज कॉल्ड द मेल्टिंग पॉइंट ऑफ आइस। वी नो दैट द मेल्टिंग पॉइंट ऑफ आइस द कॉन्स्टेंट टेम्परेचर एट विच आइस इज कन्वर्टेड इन टू द वाटर इज कॉल्ड द मेल्टिंग पॉइंट ऑफ आइस एंड द मेल्टिंग पॉइंट ऑफ आइस इज 0 डिग्री सेल्सियस। अंडरस्टैंड नेक्स्ट वन, नाउ वाटर एट 0 डिग्री सेल्सियस स्टार्ट हीटिंग एंड इट्स टेम्परेचर ग्रेजुअली इंक्रीजेस टू 100 डिग्री सेल्सियस। नाउ सी एट 0 डिग्री सेल्सियस वाटर स्टार्ट हीटिंग, वाटर को हमने क्या कहे उसको हीट देना स्टार्ट किया है करने के बाद एंड इस टेम्परेचर ग्रेजुअली इंक्रीजेस टू 100 डिग्री सेल्सियस, उसका टेम्परेचर ग्रेजुअली क्या बोलते इंक्रीज हुआ है कहां तक हुआ बोलते एट 100 डिग्री सेल्सियस। लिसन, नाउ एट 0 डिग्री सेल्सियस स्टार्ट हीटिंग एंड इट्स टेम्परेचर ग्रेजुअली इंक्रीजेस एट 100 डिग्री सेल्सियस। हमने जो 0 डिग्री सेल्सियस का वाटर है उसको हमने हीटिंग करना स्टार्ट किया है, कब तक किया है जब तक वो क्या बोलते 100 डिग्री को नहीं आता तब तक उसको हमने हीट अप्लाई किया है। नाउ सी बी सी शोज इंक्रीज इन टेम्परेचर। नाउ सी पॉइंट बी सी शोज इंक्रीज इन टेम्परेचर फ्रॉम 0 डिग्री सेल्सियस टू 100 डिग्री सेल्सियस विदाउट चेंजिंग इन द टेम्परेचर। पॉइंट बी सी शोज इंक्रीज इन टेम्परेचर पॉइंट बी सी शोज इंक्रीज टेम्परेचर फ्रॉम 0 डिग्री सेल्सियस टू 100 डिग्री सेल्सियस विथआउट चेंजिंग टेम्परेचर। पॉइंट बी से हमें क्या दिखा रहा है बोलो तो हमारा जो वाटर है 0 डिग्री से 100 डिग्री तक क्या उसका टेम्परेचर बढ़ चुका है लेकिन देर इज नो विथआउट चेंज इन टेम्परेचर, उसका टेम्परेचर क्या बोलते वहां पर क्या है चेंज नहीं हुआ है। सो बी सी शोज इंक्रीज इन टेम्परेचर फ्रॉम 0 डिग्री सेल्सियस टू 100 विदाउट चेंजिंग इट्स स्टेट, उसका स्टेट चेंज नहीं हुआ है लेकिन टेम्परेचर वहां पर क्या बोलते चेंज हुआ है फ्रॉम 0 डिग्री सेल्सियस टू द 100 डिग्री सेल्सियस। सो पॉइंट बी सी शोज चेंज इन टेम्परेचर विदाउट चेंजिंग इन स्टेट। तो यहाँ पर भी अपना वाटर था पूरा 100 डिग्री तक रहने तक वो क्या बोलते वाटर, सो आफ्टर 100 डिग्री सेल्सियस वाटर इज कन्वर्टेड इन टू द स्टीम। नेक्स्ट पॉइंट सी डी, पॉइंट सी डी शो दैट एट ए कॉन्स्टेंट टेम्परेचर ऑफ 100 डिग्री सेल्सियस वाटर चेंजेस टू वेपर। हमारा जो पॉइंट सी डी है, पॉइंट सी डी क्या दिखाता है एट 100 डिग्री सेल्सियस वाटर इज कन्वर्टेड इन टू वेपर, तो वाटर का किसमें कन्वर्ट है बोलते वेपर में क्या हो चुका है कन्वर्ट हो चुका है। अंडरस्टैंड पॉइंट सी डी शो दैट एट 100 डिग्री सेल्सियस वाटर इज कन्वर्टेड इन टू वेपर। Now see, the temperature at which water changes to vapor is called the boiling point of water, that is 100 degrees Celsius. Now see, the temperature at which the water is converted into vapor is called as the boiling point of water. And the boiling point of water is 100 degrees Celsius. Water ka boiling point kitna hota 100 degrees Celsius. Understand? So this is the
डिटेल एक्सप्लेनेशन अबाउट द टेम्परेचर वर्सेस टाइम ग्राफ। ये अपना का है टेम्परेचर वर्सेस टाइम ग्राफ का, हमने क्या किया इसको एक्सप्रेशन किया। ध्यान में रखिए यहाँ पर चार पॉइंट है ए बी सी डी, अंडरस्टैंड। द फर्स्ट पॉइंट ए बी शोज दैट कॉन्स्टेंट एट कॉन्स्टेंट टेम्परेचर जीरो डिग्री सेल्सियस आइस चेंजेस इनटू द वाटर। आइस अपना क्या होता है वाटर में कब कन्वर्ट होता है, जब उसका टेम्परेचर क्या रहेगा तो जीरो डिग्री सेल्सियस रहेगा, वो क्या होता है वाटर में क्या है कन्वर्ट हो जाता है, उसको हमें कहना है मेल्टिंग पॉइंट ऑफ आइस। नाउ सी स्टार्ट हीटिंग फ्रॉम अ जीरो डिग्री सेल्सियस टू द 100 डिग्री सेल्सियस इंक्रीज इन टेम्परेचर विदाउट चेंजिंग इन स्टेट। हमने वाटर को क्या बोलते हीट स्टार्ट किया है फ्रॉम अ जीरो डिग्री सेल्सियस टू 100 डिग्री सेल्सियस, अंडरस्टैंड। उसको हमने हीट अप्लाई किया है, यहाँ पर टेम्परेचर चेंज हो रहा है लेकिन स्टेट चेंज नहीं हो रहा है, अंडरस्टैंड। एट 100 डिग्री सेल्सियस वाटर इज कन्वर्टेड इन टू द वेपर। पॉइंट सी डी शोज एट 100 डिग्री सेल्सियस वाटर इज कन्वर्टेड इन टू द वेपर। हमारा जो वाटर है किस में कन्वर्ट हो चुका है बोलो तो वेपर में क्या है कन्वर्ट हो चुका है, अंडरस्टैंड। एट 100 डिग्री सेल्सियस वाटर इज कन्वर्टेड इन टू द वेपर, दिस इज कॉल्ड द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर। द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर इज 100 डिग्री सेल्सियस। ये बात ध्यान में रखना है वाटर के मीनिंग ऑफ मेल्टिंग पॉइंट। जिस टेम्परेचर के ऊपर अपना आइस का क्या बोलते वाटर में कन्वर्ट होता है उसको हमें कहना है मेल्टिंग पॉइंट ऑफ आइस दैट इज 0 डिग्री सेल्सियस। और जिस टेम्परेचर को वाटर क्या बोलते वेपर में कन्वर्ट होता है या गैस में कन्वर्ट होता है।